Good morning, students. Welcome to the session. In this session, we are going to discuss the unit test solutions for class plus one. In the next video, we will discuss the unit test solutions of class plus two. Basically, my motive will be that I will discuss the basically multiple choice questions here. But I will try that I will discuss the 2 or 3 marks question also. So welcome to the video. In this video, we are going to discuss the questions. So this is Sahibyada Ajit Singh Academy's examination unit test and class plus one we are going to discuss. So here you can see first question on screen, 45 minutes was time, and first question is, what is the physical quantity whose dimensions are m1, l2 and t-2? So here you can see dimensions m1 l2 t minus 2. So students, m1 l2 and t minus 2, these are the dimensions of basically, here you can see mass is also present, so m into v square, these are the dimensions of m into v square, because velocity is l1 t minus 1 and mass is also multiplying with this l2 and t minus 2. So this is, you can say this is v square. Simply if you you can calculate by the 4 options also. So this is v square, this whole term l2 and t minus 2 is v square, and this is m, so mv square. So can I put here one constant term half here? So this is half mv square, and this is the formula for, this is the domain formula for kinetic energy. So for the first question, that means what is the physical quantity whose dimensions are m1 l2 t minus 2. So your answer will be option number A. So option number A will be the right answer for first question, kinetic energy. Bachche, agar momentum ki baat karenge, if I go to, wait here, so option number 1 will be the answer. If I go to B option, pressure, then pressure is force upon area. So pressure ke agar MLT formula dekhenge to different aayega, as well as momentum ka. So jaldi se wo bhi discuss kar lete hain, but your answer will be option number A. For first question, your answer will be option number A. For any doubts or for any type of query, you can drop a message to me. So if I go to the pressure, then pressure is force upon area. Force is equal to mass into acceleration. So force formula has m mass into acceleration, so m1 l1 and t minus 2, this is the formula for force, mass into acceleration by l2, that is the formula for area. So this is the MLT formula for pressure. So pressure is equal to, MLT formula for pressure is equal to m1 l minus 1 and t minus 2. So this is different from the given question. In the given question, m1 l2 and t minus 2 is given. So you can calculate by using the formulas also. You can check by the formulas also. In the same way, momentum has formula m into v, so mass into velocity, that means the momentum is equal to m1 l1 and t minus 1. So this is the formula for momentum. Momentum is denoted by p is equal to m into v. So this is the momentum, so this is different, that means our answer is not right. So last one, एक बार power का भी देख लें. Power is equal to work upon time. So power is equal to work upon time. And work is equal to force into distance. So work by time. And work is equal to, work has same dimensions as energy. So energy यहाँ पे आएगा m1. Power क्या आएंगे? m1 l2 t
t minus 3. So these are the dimensions of power. So these things we have already discussed in the class also. So here in the question, he was asking about the dimensions of this m, l2 and t minus 2. So these are the dimensions of kinetic energy. I am repeating, these are the dimensions of kinetic energy. So the first option, option number A, is the right answer. But we have also calculated the dimensional formula for pressure, dimensional formula for power and the dimensional formula for momentum also. So first question, I hope is clear. Kinetic energy will be the right answer for the first question. The students who have attempted it wrong, they can check the answer. So kinetic energy will be the right answer for the first question. Now we are moving to the second one. Which one of the following is not a unit of length? So he is asking about which one of the following option is not a unit of length. So if you see the first option, this is 1 angstrom and this is equal to 1 angstrom. If you know about it, in the classes we have discussed about prefix and postfixes, then the 1 angstrom was equal to 10 raised to the power minus 10 meter. Minus 10 meter. So this is meter, so this is the distance and that means option number A is the unit of length. So option number A is unit of length. Option number B is light year. So if you know the definition of light year, so it is the distance traveled by light from sun to earth in the 1 year. Sun to earth in the 1 year, that is called light year. The distance traveled by light from sun to earth. So this is light year. So light year is also distance. The unit of distance angstrom is also the unit of distance. Then Fermi. If you know, if you have studied well in the classes, then 1 Fermi is equal to 10 raised to the power minus 15 meter. That is the size of nucleus. Minus 15 meter. So these things aapko pata hongi achche se. So A, B, C, these three are the options of the units of length. But the fourth option, that is radian. So radian is what? Radian is the unit of angle. So it is the unit of angle. So this is not the unit of length. So that means option number D will be the right answer for the second question. He is asking about the which one of the following is not a unit of length. So option number D, radian, is not a unit of length. So I hope option number D, second question, answer is clear. Answer is clear. Okay, now we are moving to question number 3 of the unit test. So question number 3 is on screen. If the error in the measurement of the volume of sphere is 6%, then the error in the measurement of its surface area will be. So this is the another important question that is from the topic of errors. Okay, so this is the another question. So here we have, you can see volume of the sphere is a 6% error in the volume. So first of all, you have to know the formula for volume, 4 by 3 pi r cube. So if I write the error, then error will be equal to, error in volume is equal to 4 by 3 is constant, pi is constant, r cube is changing. So that means 3r. 3 times of delta r by r. 3 times of delta r by r. This will be the error. And if I multiply it with 100, then I get the percentage error. If I multiply it with 100, then it is percentage error. So this is equal to what? This is equal to 6%. This is given to me. This is equal to 6%. So agar main percentage yahan pe na bhi likhun, so that means this is equal to 6. So if I cancel out this 3 with this 1, then percentage error in radius, here you can see this, we are left with this term. So percentage error in radius is equal to 2%. I hope this thing is clear. Percentage error in radius is 2%. Then बच्चे ये 3 कहाँ से आया? ये पावर से आया, आपको पता होगा, दिस इज द पावर.
सो अगर आपने एरर एनालिसिस अच्छे से पढ़ा है देन इट विल बी मोर क्लियर. अगर आपको नहीं पता है देन यू कैन गो टू द अर्लियर लेक्चर्स ऑफ अस. सो दिस इज क्लियर. डेल्टा आर बाय आर. नाउ सरफेस एरिया. सरफेस एरिया ही इज आस्किंग अबाउट द परसेंटेज एरर इन सरफेस एरिया. सो सरफेस एरिया इज 4 पाई आर स्क्वायर. 4 पाई आर स्क्वायर. 4 इज कांस्टेंट, पाई इज कांस्टेंट, दैट मींस 2 डेल्टा आर बाय आर इनटू 100. दिस विल बी द परसेंटेज एरर इन वॉल्यूम, सॉरी दिस विल बी द परसेंटेज एरर इन सरफेस एरिया. वॉल्यूम वाज गिवन, वॉल्यूम 6% वाज गिवन. नाउ व्हाट वी हैव कैलकुलेटेड, वी हैव कैलकुलेटेड द वैल्यू ऑफ दिस डेल्टा आर बाय आर इनटू 100 from the earlier expression, and this is equal to 2. So 2 into 2, now this is 2 into 2, so 2 into 2 is 4, that means the percentage error in the surface area will be equal to 4%. Students, you can repeat the you can go watch the question again if it is not clear. So 4% will be the error in the measurement of surface area. So option number C will be the right answer for the first part of third question, because there is choice in the third question. So 4% will be the right answer for third question. Third question, option number C is the right answer. Now we are going to the second one, that is choice. So here you can see the choice. So option number C is the right answer for the above question. And for the next question, that is choice, we have to see the answer. So the error in the measurement of diameter of sphere is 1%. The measurement of the volume is. अजय बहुत ही important question है. Measurement में diameter में error दी है. तो बहुत ही छोटा सा concept आपका use होना था. 4 by 3 pi r cube will be the formula for volume. तो अगर r की जगह हम देखें तो r की जगह हम diameter put कर दें तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा हमें. 4 by 3 pi d by 2. So this is the r is equal to diameter का half कर दें d by 2 cube. So d by 2 cube. This is equal to 4 by 2 2's the 4, 4 2's the 8, so 4 by 24 pi d cube. So here you can see this whole term is again constant. Yahan pe dekho 4 by 24 is constant, pi is constant, that means error is depending upon d only. So the error is equal to 3 delta d by d. 3 delta d by d. और साथ में अगर 100 मल्टीप्लाई कर दें तो परसेंटेज एरर मिल जाएगी इनटू 100. सो दिस इज द परसेंटेज एरर इन वॉल्यूम डेल्टा v by v इनटू 100. सो स्टूडेंट्स यू हैव टू रिवाइज इट प्रॉपरली. अगर आपको कहीं प्रॉब्लम लग रही है कि हमें समझ अभी भी नहीं आ रहा, then you have to revise it properly because we have done our best. हम जितना कर सकते थे हमने अपनी तरफ से किया था. And this is equal to 3 times delta d by d, and this whole term is given to me. The delta d by d into 100 is given to me. So this percentage error in diameter is given. Here you can see diameter में जो error है that is given as 1%. So that means this is equal to 3 into 1. So percentage error in the volume is equal to 3%. I hope it is clear. So 3 questions we have done. 3% will be the answer for 3% will be the answer for this question. So for the third B part, or you can say option for the or part, third question answer will be B option. 3% will be the answer. I hope it is clear. If it is not clear, then you can go to our earlier lectures of unit number 1. So during the first 14 to 15 minutes, we have covered 3 questions. So I am clearing it now. So
So for the first question, the answer was kinetic energy, option number A. For the second option, the right answer was D option, radian. So radian was not the unit of length. For the third option, the error in the measurement of volume of sphere is 6%, then the error in the measurement of surface area. Iska answer bachche aaya tha hamara 4%, C option. And the or part, diameter measurement of diameter of sphere is 1%, the error in the measurement of diameter of sphere is 1%, the error in the measurement of volume is, so iska humne calculate kiya abhi 3%. So I hope first three questions are clear. Now we are at the fourth question. The fourth question that is on screen is, if A cross B is equal to 1 by A cross B magnitude. So if A cross B magnitude is equal to 1 by 2 magnitude of A magnitude of B, what is the angle between A and B? So another very important question, and we have done it already in the classes. So if we see the magnitude cross product of two vectors, if I discuss the cross product of two vectors A cross B, then that cross product is equal to AB, then that cross product is equal to AB sin theta into n cap, where n cap is the unit vector. But if I take the magnitude of both, if I take magnitude on this side, then I have to take magnitude on right side also. So this magnitude is equal to, now a magnitude of A will be there, magnitude of B will be there, sin theta magnitude will be there, and magnitude of unit vector will be there. So this magnitude is equal to AB sin theta. AB sin theta. So here students, you can see here this A cross B magnitude is equal to 1 by 2 magnitude of A as well as magnitude of B. So sin theta is missing here. So that means sin theta has the value of 1 by 2, and when sin theta is equal to 1 by 2, sin theta 1 by 2 kab hota hai, jab angle kitna ho 30 degrees. Sin theta is equal to kitna hai 1 by 2, aur sin theta 1 by 2 kab hota hai, sin theta is 1 by 2 when the theta angle is equal to 30 degree hoga, tab jo hai sin theta ki value kya hogi, 1 by 2. So that means for the fourth question, A cross B is equal to 1 by 2 magnitude of AB, answer will be 30 degrees will be the right answer. A or B ke vich mein angle kitna hoga bache, 30 degree ka. So this will be the, that means option number B will be the right answer for the fourth question. तो इसमें एक चॉइस भी है, चॉइस को भी देख लेते हैं जल्दी से. सो आई होप इट इज़ क्लियर, ऑप्शन नंबर बी विल बी द राइट आंसर फॉर फोर्थ क्वेश्चन, बी ऑप्शन. नाउ वी हैव द चॉइस हियर, सो लेट्स सी द चॉइस आल्सो. द रिजल्टेंट ऑफ टू वेक्टर्स ऑफ मैग्नीट्यूड 3 units एंड 4 units इज 1 unit. सो हमारे पास दो वैक्टर्स हैं. इफ आई ड्रॉ दीज वैक्टर्स, so one vector is this one, it has magnitude 3, and one vector is another vector is there that has magnitude 4. Now he is asking its resultant is 1 unit. So bachche, agar aapko yaad hoga to ya to aap parallelogram law yahan pe use kar lo, otherwise thodi si common sense dekho, yahan pe 3 hai. Let's take the another vector is opposite to it, the magnitude of vector 4 is opposite to it. To dono vector ek dusre ke opposite hain. So resultant will be 4 minus 3 1. इस साइड पर भी हो सकता है, लेफ्ट साइड पर, राइट साइड पर भी हो सकता है, बट मीनिंग इज दैट इफ टू वैक्टर्स आर ओपोजिट देन रिजल्टेंट इज जस्ट सब्ट्रैक्शन. सो 4 में से 3 सब्ट्रैक्ट कर दो तो हमें क्या मिल जाएगा, 1 मिल जाएगा. दैट मीन्स दीज टू वैक्टर्स आर ओपोजिट टू ईच अदर, और यू कैन से दीज आर एंटी पैरल. 1 वैक्टर इज इन दिस डायरेक्शन, another vector, then the another vector will be in this direction. So what is the angle between them? See, angle between them is 180 degree.
if the two vectors are anti-parallel, or you can say opposite, then the angle between them is 180 degree. Now what he is asking in the question, he is asking what is the magnitude of their cross product. So students, if you know about the cross product, in the cross product, if I have to find that vectors, if I have to find the cross product of two vectors, so A cross B is equal to magnitude of A, magnitude of B, then sine theta angle between them, sine of angle between A and B. So this is sine theta, then n cap. But here students, in this question you can see which angle will be theta, sine theta, theta is equal to 180 degree. So sine 180 degree will be there, sine 180 degree will be there. So that means sine 180 degree, sine 180 degree is equal to, this is equal to basically bache 0. So sine 180 is equal to 0. That means if I, we have to put here 0, to yahan pe 0 aega. And if we put here 0, then whole cross product will be equal to 0. So sare ka sara cross product kya ho jayega, 0. So that means so magnitude of cross product, so magnitude hume find out karna tha, so magnitude kya hoga bache, 0 will be the right answer. So option number D will be the right answer for this question. Is question ka right answer aega option number D. Hint kahan se mila bache, 3 or 4 ka resultant hamare paas 1 tha, to that means dono vectors kya honge, ek dusre ke opposite honge, tabhi 4 mein se 3 minus hoga. So this will be the hint for the question. Aur aap parallelogram law ka use karke bhi lengthy way se kar sakte ho, but this is the easy way. So I hope it is clear, acche se aapko samajh aa gaya. If you have any query, then you can contact on my contact number or you can contact Mr. Sushil. So this is the fourth question. Third question we have discussed, fourth question we have discussed. Now we are on the fifth question. So the slope of velocity time graph for motion with uniform velocity is equal to. So this is the another question that is very important one. And some students have confused in this question also. So this is the velocity time, he is asking about velocity time graph. So first of all you have to draw velocity versus time. This is velocity and this is the time. So velocity versus time graph you have to draw. Bache yahi bahut important point tha, kuch bachon ne bahut miss kiya hoga I think obviously. So velocity versus time graph I have to plot, and motion is with uniform velocity. So velocity is not changing, velocity is constant. So he is asking the slope. So if velocity is constant, here you can see if velocity is constant, if the velocity is constant, then the slope will be equal to 0. So slope bache kya hoti hai, parallel line ki, straight line ki slope. So this slope is equal to 0. So I hope now it is clear. कुछ स्टूडेंट्स को यहाँ पे कंफ्यूजन हुई होगी. सो दिस स्लोप इज इक्वल टू 0. बट बच्चे अगर यही क्वेश्चन मैं पूछता आपसे, यहाँ पे ग्राफ गिवन होता डिस्प्लेसमेंट टाइम का, अगर यहाँ पे ग्राफ होता डिस्प्लेसमेंट टाइम का, देन आपकी स्लोप आती पॉजिटिव या फिर नेगेटिव. ध्यान से देखना एक बार, अभी ये नोट करो पहले कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ के लिए आपकी डिस्प्लेस जो है स्लोप, दैट विल बी इक्वल टू 0. For the velocity time graph, the slope will be equal to 0. Please note down it. So your answer will be option number C for the fifth question. For the fifth question, C will be the right answer, 0. Now see, if it is, he has given the displacement time. Agar yahan pe displacement time de deta. See this one. Here is the displacement and here is the time. So displacement time. For the displacement time, we have the constant slope. So, यहाँ पे constant slope चलती हमारी. This can be positive also, this can be negative also. ये negative भी हो सकती है, positive भी, उसके जरूरी नहीं है. यहाँ से negative होती तो भी ये velocity constant है, but that is in opposite direction. So, positive and negative slope does not mean कि velocity जो है वो decrease है या increase है. Velocity constant है, but यहाँ पे क्या है कि positive body is moving in right direction. Here in this case the body is moving in left direction.
So slope will be positive or negative when he is asking about the displacement time graph. But in the question he has asked about the velocity time graph and velocity was uniform, so slope kya hogi hamari? Option number C will be the right answer. 0 will be the slope. Slope kya hogi? 0. Because the line will be parallel to time axis as I discussed. Question number 5 done. Now we are on the question number 6. So now we have some filling the blanks. The acceleration of the body when the velocity time graph is parallel to time axis. So ek acha question lekin easy one. यहाँ पे ऑलमोस्ट सब बच्चे एक नंबर ले सकते थे. सो दिस इज द टाइम ग्राफ, दिस इज द टाइम एंड दिस इज द वेलोसिटी. एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी व्हेन द वेलोसिटी टाइम ग्राफ इज पैरेलल टू टाइम एक्सिस. सो वेलोसिटी टाइम ग्राफ, दिस इज द वेलोसिटी टाइम ग्राफ, वेलोसिटी इज पैरेलल टू टाइम एक्सिस. वेलोसिटी इज नॉट चेंजिंग विद रिस्पेक्ट टू टाइम. वेलोसिटी हैज सम कांस्टेंट वैल्यू एंड इट इज कांस्टेंट थ्रू आउट द होल टाइम. That means velocity is not changing, so that means acceleration is what? Acceleration is change in the velocity, so delta V by T. But the velocity is not changing throughout the time. So velocity is not changing, that means delta V is 0. So if delta V is equal to 0, then that means acceleration is equal to 0. ठीक है बच्चे, यहाँ पे आप 0 mention करोगे, so 0 will be the right answer for the 6th question. Acceleration of the body when its velocity time graph is parallel to time axis, answer आएगा बच्चे 0. Please note down it. Now we are moving to the next filling the blank. A person walks from starts its walk from home towards east. तो एक अच्छा और question check करें किसी का answer इसमें almost काफी बच्चों ने सही दिया होगा. So here is the house. Towards east, east is in this direction, so east, west, east, west, north and south. चलो अभी north south, हाँ east में लिखा है तो east से start करना पड़ेगा. After 4 kilometer, so this is 4 kilometer, he takes a right turn, so right turn, his right turn will be in this direction and walks 4 kilometer again, so 4 kilometer again he walks. Then he takes again right turn, so his right will be this one, so right will be this one, so this one will be the right turn. चलो एक right turn और लेते हैं, ठीक है. So this is right another right turn. Then move 6 kilometer, so then he moves 6 kilometer. His displacement during the walk. बच्चे ध्यान से देखना अब यहाँ पे, this will be equal to 4, this will be equal to 4 and this blue, this last one is equal to ये कितना हो गया 2, because total was 6, so this is 2 and this one is, यहाँ पे color change करके जाते हैं, चलो this one is 4, this one is 4, this one is 2, this one is 2, so we have to find this is the displacement, shortest distance होगी, so 4 square plus 2 square, 4 square plus 2 square, so this is equal to under root 4 square plus 2 square under root 20 will be the answer. 4 square plus 2 square. 4 square plus 2 square, that is equal to under root 20. So under root 20 will be the right answer for the question number 7. So under root 20 kilometer. ठीक है, so I hope it is clear. Under root 20 kilometer will be the right answer for the question number 7. So here the answer will be under root 20. If you have students, if you have any query, then you can contact sir or you can contact on my number. So under root 20 will be the answer for, under root 20 kilometer will be the answer for the 7th question. I hope it is clear now. I hope it is clear. Dash is the dimensional formula of power. So now he is asking about the power. So students, in the beginning of video we have seen the formula for power. So power is equal to work upon time. So we have seen it already, power is equal to work upon time and work is equal to force into distance. So yeah, displacement likh sakte ho, work upon time.
वर्क को आप काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला भी लिख सकते हो, वर्क एंड एनर्जी हैव द सेम डायमेंशन, सो इट हैज फॉर्मूला m1 l2, फोर्स इनटू डिस्टेंस, मास इनटू एक्सेलरेशन, t-3. सो दिस इज द फॉर्मूला फॉर पावर, mlt फॉर्मूला, डायमेंशनल फार्मूला बोल देते हैं इसको. दिस इज द डायमेंशनल फार्मूला फॉर पावर. आई होप इट इज क्लियर. कहीं पे डाउट है देन यू कैन ड्रॉप अ मैसेज. सो क्वेश्चन नंबर 8 इज क्लियर. m1 l2 t-3 विल बी द आंसर फॉर क्वेश्चन नंबर 8. फॉर क्वेश्चन नंबर 8 आई होप इट इज क्लियर. नाउ वी आर गोइंग टू क्वेश्चन नंबर 9 दैट इज ऑन स्क्रीन. Velocity vector quantity has both dash as well as dash, but scalar has only dash. So vector quantity has both direction as well as magnitude. तो magnitude भी होता है vector के पास as well as direction भी होती है, but the scalar has only magnitude. और scalar के पास क्या होता है, सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है. ओके, सो स्केलर क्वांटिटी, एज यू नो स्केलर क्या होता है, वैसे मैं बोल दूं कि मेरा जो मेरे पास शुगर है दैट इज 2 kg, तो 2 kg शुगर है दैट हैज नो डायरेक्शन, उसकी कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन तो नहीं है. दैट इज अ क्वांटिटी दैट हैज अ मैग्नीट्यूड ओनली. सो दैट मींस जो भी मेरे पास फिजिकल क्वांटिटी है जिसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड है दैट इज कॉल्ड स्केलर क्वांटिटी, और जो मेरे पास वेक्टर क्वांटिटी है उसके पास कोई ना कोई डायरेक्शन है. सो वेक्टर हैज बोथ मैग्नीट्यूड एंड एज वेल एज डायरेक्शन, बट द स्केलर हैज ओनली मैग्नीट्यूड. तो स्केलर के पास सिर्फ क्या होता है, मैग्नीट्यूड. सो वेक्टर क्वांटिटी कोई भी हो सकती है, वेक्टर क्वांटिटी के पास क्या होगा, मैग्नीट्यूड एज वेल एज डायरेक्शन, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों होंगे. सो आई होप इट इज क्लियर नाउ क्वेश्चन नंबर 9. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 9 इज क्लियर. नाउ वी हैव टू सी द क्वेश्चन नंबर 10. तो क्वेश्चन नंबर 10 थोड़ा सा मैं स्क्रीन आपको पूरा कंप्लीट करनी पड़ेगी. क्वेश्चन नंबर 10 इज ऑन स्क्रीन नाउ. क्वेश्चन नंबर 10, सो हियर यू कैन सी दिस इज द लाइन दैट इज रिप्रेजेंटिंग द वेलोसिटी ऑफ बी, दिस इज रिप्रेजेंटिंग द वेलोसिटी ऑफ ए. सो दीज टू लाइन्स आर पैरेलल टू ईच अदर, दैट मीन्स इनकी स्लोप क्या है, इनकी स्लोप जो है दैट इज सेम, बट डिफरेंस क्या है, देखो इनिशियली इसकी डिस्प्लेसमेंट कितनी है, पोजीशन चेंज है. दैट मीन्स वन बॉडी इज लाइंग हेयर एंड द अनदर बॉडी इज नॉट लाइंग हेयर, अनदर बॉडी इज लाइंग जस्ट अवे फ्रॉम इट, थोड़ा सा आगे है. जैसे बोल दें कि बी बॉडी इज जस्ट अहेड ऑफ ए. सो दिस इज जस्ट अ डिफरेंस, अदरवाइज वेलोसिटी दोनों की क्या है, वेलोसिटी इज सेम एंड स्लोप इज पॉजिटिव. सो स्लोप वैसे भी पॉजिटिव है दोनों की. So that means both the bodies are moving in the same direction. दोनों same direction में ही जा रही हैं. So for this option, now we have to see the option. तो option अब हमें देखना होगा ना. So option is velocity of A is, पहले तो देखो velocity same है, कहाँ पे है, option number D, A and velocity of A and B are is same in equal in same direction. So option number D will be the right answer. D जो है बिल्कुल right answer है. ए और बी की वेलोसिटी जो है दैट इज इक्वल और उनकी डायरेक्शन भी क्या है, सेम है. सो ऑप्शन नंबर डी विल बी द राइट आंसर फॉर क्वेश्चन नंबर 10. आई होप इट इज क्लियर. थोड़ा सा अगर आप ऊपर करके देख लेते उसको डायग्राम को, तो यहाँ से आपको क्लियर हो जाता है. स्लोप इज सेम फॉर बोथ द लाइन्स एंड फॉर बोथ द लाइन्स द स्लोप इज पॉजिटिव. सो देयर इज अ डिफरेंस. जो डिफरेंस था मैंने आपको बता दिया कि ए बॉडी इज जस्ट लाइंग बिफोर बॉडी बी, तो बी थोड़ी आगे है, ए थोड़ी पीछे है. दिस इज द डिफरेंस. तो यहाँ पे यही डिफरेंस है और ज़्यादा को इस ग्राफ में डिफरेंस नहीं है. सो वी हैव डिस्कस्ड 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो आपके यूनिट टेस्ट में आपको मिले हैं. 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस वी हैव डिस्कस्ड हियर. सो चलो जल्दी से अब हम क्या करते हैं, जल्दी से हम दोबारा जो हमारा बचा है टास्क वो जल्दी से कंप्लीट करते हैं. सो क्वेश्चन नंबर 10 वी हैव डन. ऑप्शन नंबर डी विल बी द राइट आंसर फॉर क्वेश्चन नंबर 10. तो ऑप्शन नंबर डी जो था वो राइट आंसर होगा. द वेलोसिटी ऑफ ए एंड बी इज इक्वल एंड इन सेम डायरेक्शन. तो डायरेक्शन भी बतानी है बच्चे, इस तरह का क्वेश्चन था ये. सो ऑप्शन नंबर डी विल बी द राइट आंसर फॉर द क्वेश्चन नंबर 10.
नाउ वी आर मूविंग टू क्वेश्चन दैट आर ऑफ टू मार्क्स. मैं ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करूँगा, बट जो क्वेश्चन मुझे लगेंगे उनको मैं जरूर डिस्कस करूँगा. सो इफ प्रेशर इज गिवन बाय पी इज इक्वल टू ए माइनस एल स्क्वायर बाई बी टी, वेयर एल इज द लेंथ, टी इज द टाइम एंड ए बी आर कॉन्स्टेंट, फाइंड द डायमेंशनल फार्मूला फॉर बी. सो वी हैव टू फाइंड द डायमेंशनल फार्मूला फॉर बी इन द क्वेश्चन नंबर 11. हैव यू डन दिस क्वेश्चन? आपने किया था ट्राई एक बार? हैव यू डन दिस वन? एंड देन वी हैव चॉइस क्वेश्चन. एक चॉइस का भी अच्छा क्वेश्चन था. चलो जल्दी से देखते हैं एक बार. डायमेंशनल वेरिएबल, ओके ओके. चलो एक बार 11th क्वेश्चन ट्राई किया होगा आपने. इफ यू आर नॉट ट्राइड इन द एग्जामिनेशन देन यू कैन ट्राई हेयर. एक बार ट्राई करो वीडियो को पॉज करके, देन आई विल डिस्कस. जल्दी से बच्चे ट्राई करो एक बार. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू सी हेयर, दिस इज ए माइनस एल स्क्वायर. सो स्टूडेंट्स, इफ आई राइट हेयर ए माइनस एल स्क्वायर, दैट मीन्स वी हैव टू फॉलो द प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी. होमोजेनिटी का प्रिंसिपल फॉलो होगा. सो लेंथ में से लेंथ माइनस होगी, एल स्क्वायर में से एल स्क्वायर माइनस होगा, के स्क्वायर में से के स्क्वायर माइनस होगा, मास में से मास माइनस होगा, लेंथ में से लेंथ माइनस होगी, टाइम में से टाइम माइनस होगा. दैट मीन्स दिस ए हैज द डायमेंशंस ऑफ, ए की डायमेंशंस क्या होंगी? ए का डायमेंशन होगा एल स्क्वायर, लेंथ स्क्वायर. ओके, ए जहाँ पे देखो दिस इज द एल स्क्वायर. सो दैट मीन्स ए के डायमेंशन भी क्या होंगे? ए के डायमेंशन भी एल स्क्वायर होंगे. एंड देन हमें फाइंड क्या करना है? हमें फाइंड करना है बी के डायमेंशंस. सो हेयर यू कैन सी, यहाँ पे देखो पी इक्वल टू क्या हो गया? पी इज इक्वल टू एल स्क्वायर. तो ये तो हमें क्लियर हो गया, ऊपर तो एल स्क्वायर ही रहेगा. पी इज प्रेशर, सो ऊपर रहेगा एल स्क्वायर. वेट फॉर वन मिनट, एल स्क्वायर, वेट, दिस इज एल स्क्वायर. एल स्क्वायर ऊपर रहेगा, नीचे रहेगा हमारा बी इंटू टी. तो प्रेशर का भी अगर हम फॉर्मूला लिख लें, फोर्स अपॉन एरिया, तो वी कैन गेट द फॉर्मूला फॉर बी. फोर्स अपॉन एरिया, तो फोर्स के हिसाब से हमने पहले अभी क्वेश्चन में किया था, फोर्स एम वन एल माइनस वन टी माइनस टू. सो दिस विल बी द फॉर्मूला फॉर प्रेशर. तो प्रेशर का ये फॉर्मूला. बट वी हैव टू फाइंड हेयर, वी हैव टू फाइंड द फॉर्मूला फॉर बी. तो बी के लिए निकालना है, तो बी राइट साइड पे ले जाते हैं. b will be equal to l square. जिन बच्चों ने ये नहीं ट्राई किया, they can try this one. This is important for entrance exam purpose also. So here we have t1 and the rest of the terms are m1 l minus 1 and t minus 2. तो बच्चे अगर आप इसको ट्राई करोगे, देन यू विल गेट द आंसर फॉर बी. आपके पास बी का जो आंसर आएगा, दैट विल बी इक्वल टू, एक बार चेक कर लेना आप अच्छे से, आंसर फॉर बी विल बी इक्वल टू एम माइनस वन. एम का माइनस वन बन जाएगा आई थिंक. प्रेशर इज इक्वल टू फोर्स अपॉन एरिया, फोर्स एम एल टी. बी का हमें फॉर्मूला निकालना है. बी विल बी टेकन ऑन द राइट हैंड साइड. एम वन एल माइनस वन टी माइनस टू विल बी इन डिनोमिनेटर. टाइम इज ऑल्सो इन डिनोमिनेटर एल स्क्वायर. ओके, एम का माइनस वन आ जाएगा. एल वी विल बी, एल का हो जाएगा थ्री पावर. एल पावर विल बी इक्वल टू थ्री एंड टी पावर इक्वल टू माइनस टू वन. तो यहाँ पे चेक कर लेना बच्चे, दिस इज वन, दिस इज वन. सो टी की पावर भी आपके पास प्लस प्लस की वन आएगी. सो एम माइनस वन, एल थ्री, टी प्लस वन, दिस विल बी द आंसर फॉर द डायमेंशंस ऑफ बी. तो बी के डायमेंशंस ये होंगे. हाँ, अगर कहीं क्वेश्चन में ए के डायमेंशन पूछे होते, तो ए के डायमेंशन आते इक्वल टू एल टू. तो ए के डायमेंशन आते एल टू, बट आपसे बी के पूछे थे, बी के डायमेंशन आएंगे दिस वन, एम माइनस वन एल थ्री टी वन. कैसे फाइंड आउट किया? आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन टू यू. एक बार गौर से इस क्वेश्चन को दोबारा से देखिएगा, और आई होप क्वेश्चन नंबर 11 इज क्लियर. सो डायमेंशनल फार्मूला ऑफ बी वी हैव टू फाइंड. तो बी का डायमेंशनल फार्मूला इसमें फाइंड आउट करना था. नाउ वी आर मूविंग टू द क्वेश्चन नंबर 11 पार्ट
बी, तो बी पार्ट चलते हैं। डायमेंशनल, व्हाट डू यू मीन बाय डायमेंशनल वेरिएबल एंड डायमेंशनलेस वेरिएबल। तो दीज टू वी हैव डन इन द क्लासेस वी आल्सो। सो डायमेंशनल वेरिएबल एंड डायमेंशनलेस वेरिएबल जल्दी से डिस्कस कर लें। डायमेंशनल वेरिएबल जिनका वैल्यू चेंज हो जाए, जैसे एरिया, एरिया ऑफ स्क्वायर, ठीक है, एरिया ऑफ स्क्वायर जिसमें एल हम लिखते हैं ए स्क्वायर और एल साइड इनटू साइड, तो दिस इज डायमेंशनल वेरिएबल। इसके डायमेंशन भी आएंगे, जैसे एक स्क्वायर है उसकी साइड 10 है तो उसका एरिया कितना हो गया 100 मीटर स्क्वायर। एक स्क्वायर है उसकी साइड 8 सेंटीमीटर है, उसका एरिया कितना हो गया 64 मीटर स्क्वायर। सो दीज आर द एरिया पैरामीटर, एरिया ऑफ सर्कल, एरिया ऑफ एरिया, वॉल्यूम भी ले सकते हो, वॉल्यूम ऑफ क्यूब, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, दीज आर द डायमेंशनल वेरिएबल। तो ये डायमेंशनल वेरिएबल है। डायमेंशन लेस वेरिएबल्स जो हैं जिनके पास कोई डायमेंशनल फार्मूला नहीं है, MLT फार्मूला जिनके पास नहीं है, तो MLT फार्मूला किसके पास नहीं है, एंगल के पास नहीं है, एंगल इज डायमेंशन लेस। इसके बिना हमारे पास स्ट्रेस है, सॉरी स्ट्रेन है, स्ट्रेन इज ऑल्सो डायमेंशन लेस। तो इस टाइप की एग्जाम्पल्स आप दे सकते थे यहाँ पे, एंगल, स्ट्रेन, तो दीज आर द टाइप्स ऑफ एग्जाम्पल्स यू कैन गिव इन द डायमेंशन लेस वेरिएबल। तो डायमेंशन लेस वेरिएबल में मीन्स इनका कोई MLT फार्मूला इज नॉट देयर, बट दे हैव द वैल्यूज दैट कैन वेरी, तो इनकी वैल्यू जो है वो वेरी हो सकती है, दैट आर द डायमेंशन लेस वेरिएबल्स। डायमेंशनल वेरिएबल जिनके पास डायमेंशन भी है, जैसे एरिया के पास है L2, वॉल्यूम के पास है L3। सो दीज आर द डायमेंशनल वेरिएबल्स जिनके पास डायमेंशन भी है और जिनकी वैल्यू वेरी भी हो सकती है, लाइक 64, 100। सो दीज आर द टाइप्स ऑफ एग्जाम्पल्स जो आप दे सकते थे क्वेश्चन नंबर 11th के सेकेंड पार्ट में। आई होप इट इज़ क्लियर नाउ। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, द डिस्प्लेसमेंट ऑफ अ पार्टिकल इज रिप्रेजेंटेड बाय द इक्वेशन वेयर एस इज इन मीटर एंड टी इज इन सेकेंड द एक्सेलरेशन ऑफ पार्टिकल। सो एज फॉर द फाइंडिंग द एक्सेलरेशन वी हैव टू डिफरेंशिएट इट टू टाइम्स, तो इसकी टू टाइम्स डिफरेंशिएशन करनी पड़ेगी। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव, एंड वी डिफरेंशिएट एस विद रिस्पेक्ट टू टाइम, देन वी गॉट, तब हमें क्या मिलेगा, देखो ध्यान से, दिस इज इक्वल टू वेलोसिटी, तब हमें मिलेगी वेलोसिटी, एंड दैट वेलोसिटी इज इक्वल टू 3t³। तो 3t³ की डिफरेंशिएशन करेंगे, 3 इज द 9t² विल बी द फर्स्ट टर्म, 9t² प्लस 7 इज द 14t प्लस 5 एंड कांस्टेंट की डिफरेंशिएशन करेंगे 8 की, वो 0 हो जाएगी। देन अगेन वी हैव टू डिफरेंशिएट दिस वन, सो इसको हम लिख सकते हैं dv by dt, और यू कैन से इट के डबल डिफरेंशिएशन ऑफ s। सो दिस इज इक्वल टू 9 इज द 18t प्लस 14 प्लस 0, तो कांस्टेंट टर्म की डिफरेंशिएशन 0। नाउ ही इज आस्किंग, सो दिस इज इक्वल टू एक्सेलरेशन, दिस इज dv by dt ना, सो दिस इज इक्वल टू एक्सेलरेशन, डिफरेंशिएशन ऑफ वेलोसिटी विद रिस्पेक्ट टू टाइम अगर हम कर दें तो दैट इज इक्वल टू एक्सेलरेशन। नाउ वी हैव टू फाइंड द एक्सेलरेशन एट पार्टिकल टाइम इक्वल टू 1 सेकेंड, तो 1 सेकेंड के ऊपर एक्सेलरेशन फाइंड आउट करना है, टाइम की वैल्यू पुट करो 1, सो हेयर वी हैव टू पुट द टाइम इक्वल टू 1, सो 18 प्लस 14 दैट इज इक्वल टू 32, तो 32 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर विल बी द आंसर, 32 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर विल बी द आंसर फॉर दिस 12th क्वेश्चन बी पार्ट। 12th क्वेश्चन का जो बी पार्ट है उसमें आंसर आएगा 12th का फर्स्ट पार्ट है 32 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, सो दिस विल बी द आंसर फॉर द क्वेश्चन। तो दो बार डिफरेंशिएशन करनी थी, उसके बाद उसमें वैल्यू टाइम की पुट करनी थी, देन यू विल गेट द आंसर, तो अब आपको आंसर मिल जाता। ओके, देन वी हैव टू फाइंड द वेलोसिटी। ओके, चलो अभी इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें फुल स्क्रीन जाना पड़ेगा।
फाइंड द वेलोसिटी फॉर द रीजन ए टू बी, तो ए टू बी, बी टू सी, सी टू डी, तो वेलोसिटी हमें फाइंड आउट करनी है इन रीजन्स में। आई होप आपने पहले भी किया हुआ होगा, ए से बी जाएंगे, सो ए टू बी चेंज इन डिस्प्लेसमेंट इज 10 माइनस जीरो, सो चेंज इन डिस्प्लेसमेंट देखो कितना है 10 माइनस जीरो बाय चेंज इन टाइम, सो चेंज इन टाइम इज 5 माइनस जीरो, सो 10 बाय 5 दैट मीन्स 2 मीटर पर सेकंड, सो दिस इज 2 मीटर पर सेकंड स्लोप जो आई हमारी, दिस इज वेलोसिटी 2 मीटर पर सेकंड। फॉर द सेकंड पाथ बी टू सी द वेलोसिटी चेंज इन वेलोसिटी इज, वेट, फॉर बी टू सी द चेंज इन डिस्प्लेसमेंट इज 15 माइनस 10, द चेंज इज 15 माइनस 10 एंड टाइम चेंज इज 10 माइनस 5, सो दिस इज 5 माइनस 5, सो दिस इज इक्वल टू 1 मीटर पर सेकेंड, सो 1 मीटर पर सेकेंड विल बी द आंसर फॉर द सेकेंड रीजन, सो हेयर वी हैव द 1 मीटर पर सेकेंड। बट इन दिस रीजन स्टूडेंट्स द डिस्प्लेसमेंट इज नॉट चेंजिंग, डिस्प्लेसमेंट इज नाउ 15, सो 15 माइनस 15 मीन्स 0, सो फ्रॉम सी टू डी वेलोसिटी इज 0, सो वेलोसिटी इज नॉट चेंजिंग, द बॉडी इज नाउ स्टेशनरी, सो दिस इज इक्वल टू 10 माइनस 5 दैट इज इक्वल टू 10 बाई 5, सो 10 बाई 5 इज इक्वल टू 2 मीटर पर सेकेंड। सो वी हैव इन द क्वेश्चन वी हैव टू फाइंड द वेलोसिटी फॉर द डिफरेंट रीजन, तो वेलोसिटी की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी डिफरेंट रीजन्स के लिए, सो फॉर ए टू बी द वेलोसिटी इज 2 मीटर पर सेकेंड, फॉर बी टू सी द वेलोसिटी इज 1 मीटर पर सेकेंड एंड फॉर सी टू डी द वेलोसिटी इज 0। नाउ स्टूडेंट्स वी हैव टू सी द क्वेश्चन नंबर 13, 13 वी विल डू इन द ऑन द ब्लैक स्क्रीन, तो ब्लैक स्क्रीन के ऊपर करेंगे 13 क्वेश्चन। सो 12th सेकेंड पार्ट डन, नाउ द 13th क्वेश्चन, इफ द कार एक्सेलरेट एट अ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन ऑफ 144, ओके कार स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट, तो रेस्ट से कार स्टार्ट हो रही है एंड एक्सेलरेट कर रही है 144 किलोमीटर पर आवर इन 20 सेकेंड्स, फाइंड द डिस्टेंस कवर्ड बाय द बॉडी ड्यूरिंग दिस टाइम, सो कैन वी यूज द फॉर्मूला v इज इक्वल टू यू प्लस 80, कैन वी यूज द फॉर्मूला v इज इक्वल टू यू प्लस 80, सो u इज गिवन अस 0, तो यहाँ पे पुट करते हैं 144, v फाइनल वैल्यू हमें गिवन है 144 इक्वल टू 0 प्लस 80, 0 प्लस a इंटू t की वैल्यू पुट कर देते हैं बच्चे, a इंटू t, t इज वट इन, t इज गिवन एज 20, t हमें 20 गिवन है, सो दैट मीन्स एक्सेलरेशन इज इक्वल टू नाउ 144 बाय 20, तो 144 बाय 20, सो दिस इज द वैल्यू ऑफ एक्सेलरेशन। इसके बाद क्या करना था हमें, वी हैव टू फाइंड द डिस्टेंस, सो ut प्लस हाफ 80 स्क्वायर यूज हो जाएगा, हाँ सो देन वी कैन यूज द फॉर्मूला, हाँ हमारे पास एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई थी, एक्सेलरेशन वाज इक्वल टू 144 बाय 20, 144 बाय 20 एंड देन वी हैव टू फाइंड, हमें फाइंड क्या करना था, वी हैव टू फाइंड s, सो s इज डिस्प्लेसमेंट, सो दिस इज इक्वल टू ut प्लस हाफ a टी स्क्वायर, हाफ ए टी स्क्वायर, तो यू की वैल्यू हमें पता है 0 है, इनिशियली बॉडी इज एट रेस्ट, तो इनिशियली बॉडी रेस्ट पे है, दैट मीन्स दिस होल टर्म विल बी एलिमिनेटेड, सो दिस विल बी इक्वल टू 0, सो एस इज इक्वल टू हाफ ए टी स्क्वायर, तो हाफ की वैल्यू पुट करते हैं हाफ, देन द पुटिंग द वैल्यू ऑफ ए, ए इज 144 बाय 20 एंड टी स्क्वायर, टी स्क्वायर इज 20 इंटू 20, तो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा 20 इंटू 20, सो 120 विल गेट कैंसल आउट,
these type of questions are important one. 20 will cancel out, this will cancel out 10, so your answer will be 1440. So 13 questions we have done in this video. 144 kilometer for 1440 kilometer will be the answer for the question number 13. So I hope it is clear. Question number 13, 1440 will be the answer for the 13th question. So 2 marks question we have also discussed here. 2 marks के जितने भी क्वेश्चन थे हमने डिस्कस कर लिए. क्वेश्चन नंबर 13 आंसर इज 1440 फॉर द वेलोसिटी ए टू बी रीजन 2 मीटर, बी टू सी 1 मीटर पर सेकंड, सी टू डी 0. देन द अर्लियर क्वेश्चन हमारा आंसर आया था एक्सेलरेशन का 32 मीटर पर सेकंड स्क्वायर. एंड डायमेंशनल वेरिएबल एंड डायमेंशनल लेस वेरिएबल वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. देन वी हैव वन न्यूमेरिकल, एक अच्छा न्यूमेरिकल था जो प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी के ऊपर बेस्ड था, दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस. तो क्वेश्चन नंबर 11, 12 एंड 13 वी हैव डन. नाउ वी आर मूविंग टू द क्वेश्चंस दैट आर ऑफ 3 मार्क्स. तो मैं इनको ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करूँगा बिकॉज दीज आर द क्वेश्चंस दैट वी हैव ऑलरेडी कवर्ड इन द नोट्स एंड ऑलरेडी कवर्ड इन द क्लास. सो क्वेश्चन नंबर 14 दैट वॉज फ्रॉम द एप्लीकेशन ऑफ डायमेंशनल एनालिसिस. तो जहाँ पे हम फार्मूला ड्राइव करते थे दैट वॉज द डायमेंशनल फार्मूला, वहाँ से क्वेश्चन था. तो टाइम पीरियड पेंडुलम का निकालना था. इसका आंसर आएगा आई थिंक अंडर रूट एल बाई जी लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग एंड जी. तो ऐसा कुछ आंसर होगा, चेक कर लेना एक बार. ठीक है, तो मास पे डिपेंड नहीं करेगा टाइम पीरियड ऑफ पेंडुलम. सो दीज आर द एप्लीकेशन, दिस इज द क्वेश्चन फ्रॉम एप्लीकेशन ऑफ, और ये जो क्वेश्चन है दैट इज ऑल्सो फ्रॉम द 6th पावर ऑफ वेलोसिटी ऑफ फ्लो. This is also from the application of dimensional analysis. And then projectile, this is the projectile case in which the projectile is fired. So this is the horizontal axis. So projectile is fired with some angle. So यहाँ पे angle हमारे साथ कुछ fire है. और यहाँ पे जो दो component divide होते हैं V cos theta and V sin theta, वो वाली derivation यहाँ पे आपने करनी थी. So this is V cos theta वाली योग derivation आपने करनी थी इस क्वेश्चन में. देन वी हैव द चॉइस ऑल्सो इन दिस क्वेश्चन, और ये मैं जरूर डिस्कस करूँगा यहाँ पे. ठीक है, सो दिस इज द बॉडी प्रोजेक्टेड विद काइनेटिक एनर्जी के एट द एंगल. तो 60 डिग्री पे यहाँ पे प्रोजेक्शन कर दी हमने, 60 डिग्री पे प्रोजेक्शन. चलो एक अच्छा सा डायग्राम बना के देखते हैं. ठीक है, सो 60 डिग्री पे प्रोजेक्शन कर दी. ही इज आस्किंग अबाउट द काइनेटिक एनर्जी व्हेन द बॉडी इज एट हाईएस्ट पॉइंट. बच्चे हाईएस्ट पॉइंट पे यहाँ पे जब बॉडी चली गई, तो हमने एक बार पहले भी मैंने आपसे डिस्कस किया था, व्हेन द बॉडी इज एट हाईएस्ट पॉइंट देन उसके पास कौन सा कंपोनेंट रह जाता है, ओनली हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इज लेफ्ट. ऊपर की तरफ तो बॉडी नहीं जाएगी, देन दैट मीन्स ऊपर का कंपोनेंट क्या हो गया, दिस कंपोनेंट इज जीरो. सो वी आर लेफ्ट विद दिस कंपोनेंट एंड दिस कंपोनेंट इज इक्वल टू यू कॉस थीटा. ठीक है, सो यू कॉस थीटा एंड इनिशियल एनर्जी क्या है, प्रोजेक्टेड एनर्जी क्या है, के. सो इफ़ आई हैव टू सी दिस एनर्जी एट दिस पॉइंट देन मेरे पास एनर्जी क्या हो जाएगी, हाफ यू स्केयर कॉस स्केयर. अब एंगल आएगा जितना प्रोजेक्शन के साथ किया, कॉस स्केयर 60 डिग्री एंड दिस हाफ यू स्केयर, इसी की वैल्यू मुझे गिवन है हाफ यू स्केयर की इनिशियली. सो दिस इज इक्वल टू के देन कॉस स्केयर 60. कॉस स्केयर 60 की वैल्यू देखो क्या है, कॉस 60 की वैल्यू का स्केयर कर दो. कॉस 60 हैज वैल्यू 1/2. सो 1/2 का स्केयर कर देंगे. सो 1/2 का स्केयर करेंगे देन आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, योर आंसर फॉर दिस क्वेश्चन विल बी इक्वल टू के बाई 4. तो आपका आंसर आ जाएगा के बाई 4. सो के बाई 4 विल बी द राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. तो एक छोटा सा क्वेश्चन था जिसके ऊपर कंसेप्ट क्या यूज था कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट एक विल बी लेफ्ट एट द हाईएस्ट पॉइंट, वर्टिकल कंपोनेंट विल बी इक्वल टू जीरो. तो अच्छा है, एक अच्छा क्वेश्चन जो आप ट्राई कर सकते थे और अच्छे आप मार्क्स यहाँ पे ऑब्टेन कर सकते थे. तो दिस इज द अनदर क्वेश्चन एंड नाउ वी आर एट द लास्ट क्वेश्चन. लास्ट क्वेश्चन के ऊपर है हम. एंड द लास्ट क्वेश्चन इज स्टेट एंड प्रूव पैरेललोग्राम लॉ फॉर वेक्टर एडिशन. तो पैरेललोग्राम लॉ प्रूव करना था बच्चे, जो अंडर रूट वाला होता है हमारा, अंडर रूट इसका रिजल्ट आता है
a square plus b square plus 2ab cos theta. So this law you have to prove. ठीक है, हेड से हेड जब टेल से टेल कर कनेक्ट करते एंड 2ab cos theta वाला जो हमारा डेरिवेशन है दैट यू हैव टू प्रूव हेयर. तो चलो कोई बात नहीं, जिनका हो गया अच्छी बात, जिनका नहीं हुआ कोई बात नहीं, यू हैव टू डू दिस इन नेक्स्ट टाइम. सो दिस लॉ इसका ये प्रूव करना था आपको. एंड हाँ, अंडर विच कंडीशन द रिजल्टेंट इज मिनिमम. तो रिजल्टेंट इज मिनिमम ये हम डिस्कस जरूर करेंगे यहाँ पे बच्चे. फॉर द रिजल्टेंट इज मिनिमम दिस वैल्यू शुड बी मिनिमम. सो ये वैल्यू जहाँ तो जीरो हो सकती है या उससे भी मिनिमम हो सकती है बिकॉज कॉस थीटा की माइनस वन वैल्यू भी एग्जिस्ट करती होती है. सो यहाँ पे देखो अगर जीरो आएगा तो वैल्यू एक अलग होगी, अगर यहाँ पे माइनस हो जाए कुछ तो ज़्यादा छोटी वैल्यू आ सकती है. दैट मीन्स अगर कॉस थीटा की वैल्यू माइनस हो, कॉस थीटा की वैल्यू कोई माइनस में हो तो ज़्यादा छोटी हमें वैल्यू मिल सकती है. सो कॉस थीटा माइनस वन कब होता है, जब इसकी वैल्यू होती है 180 डिग्री. और स्टूडेंट्स वैसे भी आपको पता होगा अगर आप रिजल्टेंट देखोगे, व्हेन द टू वेक्टर्स आर एंटी पैरेलल, एक वेक्टर इस तरफ है एंड द अनदर वेक्टर इज इन दिस डायरेक्शन, तब क्या होता है, उनका रिजल्टेंट मिनिमम होता है. तो यहाँ से भी गैस कर सकते थे कि रिजल्टेंट मिनिमम कब होगा, द रिजल्टेंट विल बी मिनिमम व्हेन द एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स इज 180 डिग्री. सो यहाँ पे आपका एक नंबर कुछ बच्चों का चला गया, तो 180 डिग्री विल बी द राइट आंसर फॉर द कंडीशन के अंडर विच कंडीशन द रिजल्टेंट ऑफ टू वैक्टर्स इज मिनिमम. तो रिजल्टेंट मिनिमम कब होगा, जब एंगल दोनों वैक्टर्स के बीच में कितना होगा, जीरो 180 डिग्री. सो दैट कॉस थीटा इज इक्वल टू माइनस वन, तो कॉस थीटा इक्वल टू माइनस वन हो जाए. सो नाउ लास्ट क्वेश्चन वेक्टर्स का. ठीक है, ऑन स्क्रीन करना पड़ेगा फुल स्क्रीन. सो हेयर इज द लास्ट वन क्वेश्चन, वी हैव टू फाइंड द एंगल बिटवीन वेरियस पेयर्स. तो चलो मैं यहाँ पे पेयर्स के नाम लिख लेता हूँ. ठीक है, यहाँ पे सबसे पहले हम फाइंड करते हैं एंगल बिटवीन वेक्टर ए एंड बी. तो ए एंड बी के बीच में एंगल देखो बच्चे कितना है, एंगल बिटवीन वेक्टर ए एंड बी. तो ए वेक्टर इज दिस वन, बी वेक्टर इज दिस वन, हेड इज मीटिंग द हेड. सो हेड से हेड मिल रहा है तो हमें कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है. दैट मीन्स एंगल बिटवीन दैम इज 90 डिग्री. तो एंगल बिटवीन ए एंड बी वेक्टर इज 90 डिग्री. देन बी एंड सी, चलो अभी ए के साथ सारे पेयर कर लेते हैं. ए एंड बी, ए एंड सी के बीच में एंगल कितना है, वेक्टर एंगल बिटवीन एक्टर वेक्टर ए एंड सी. सो हेयर इज ए एंड हेयर इज सी. तो ए को थोड़ा हम आगे लेके जाते हैं यहाँ पे, ठीक है, ताकि ए की जो टेल है दैट विल मीट द टेल ऑफ सी. तो ए की टेल सी की टेल से मिल जाए. नाउ दिस इज 90 90 90 प्लस 30 120. सो वी आर लेफ्ट विद, तो हमारे पास क्या बचा पीछे 120 के बाद, दिस विल बी द 60. सो एंगल बिटवीन वेक्टर ए एंड सी इज इक्वल टू, ये देखो बच्चे हो गया हमारा 60 डिग्री. और अब हमारे पास बचा ए एंड डी के बीच में, तो ए एंड डी के बीच में भी देख लो यहाँ पे कितना बचा, आई थिंक दिस वन इज 60 ना, सो दिस वन इज 60. सो ए एंड डी के बीच में बचा 30. सो यू कैन सी दिस वन, ए एंड सी के बीच में बचा, ए एंड डी के बीच में बचा 30 डिग्री, ए एंड डी. सो दिस इज इक्वल टू 30 डिग्री. सो दिस इज इक्वल टू 30 डिग्री. आई होप इट इज़ क्लियर. एक बार अच्छे से बच्चे क्लियर कर लो, एक बार अच्छे से क्लियर कर लो. ए एंड बी के बीच में 90 डिग्री, ए एंड सी के बीच में 60 डिग्री, ए एंड डी के बीच में 30 डिग्री. देन हम स्टार्ट करते हैं बी से. सो बी एंड सी के बीच में देखो, बी एंड सी के बीच में 30 यहाँ पे गिवन है, बट ये हमें आगे लेके जाना पड़ेगा बी को. सो बी एंड सी के बीच में आएगा हमारा 30 एंड दिस वन इज कम्प्लीट इज 180. तो 180 हमारा आंसर नहीं होगा, हमारा आंसर कौन सा होगा, दिस विल बी अवर आंसर. तो दिस इज 30, 180 माइनस 30, सो आंसर बिटवीन आंसर फॉर 150 विल बी द आंसर फॉर बी एंड सी. तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ बी एंड सी के बीच में एंगल कितना हो गया, बी एंड सी एंगल इज इक्वल टू 150 डिग्री.
So 150 degree will be the answer for angle between B and C. Then हम चलते हैं B और D के बीच में देखने. B और D के बीच में देखने के लिए हमें जाना पड़ेगा, B को प्रोसीड करना पड़ेगा आगे, एक्सटेंड इन दिस वे. और उसके बाद हम चेक करेंगे कि B और D के बीच में ये एंगल होगा, दिस कंप्लीट विल बी 180. सो 180 में से कितना माइनस करेंगे, 90 प्लस 30 120. सो दिस एंगल विल बी अगेन इक्वल टू 60. 60 आएगा B एंड D. एंगल बिटवीन B एंड D इज इक्वल टू 60. एंगल बिटवीन B एंड D इज इक्वल टू 60 डिग्री. आई होप इट इज़ क्लियर. तो B और C के बीच में देख लिया हमने, B और C के बीच में आया हमारा अभी 150 एंड B एंड D के बीच में आया 60. नाउ वन पेयर इज लेफ्ट, एक ही पेयर बचा है C एंड D के बीच में एंगल फाइंड आउट करना. C एंड D देखो, C इज इन दिस डायरेक्शन, D इज इन दिस डायरेक्शन, दोनों की टेल मिल रही है. सो दिस एंगल विल बी द राइट आंसर, ऑलरेडी गिवन है क्वेश्चन में. सो वी हैव टू डू, हमें कोई शिफ्टिंग करने की जरूरत नहीं है. सो एंगल बिटवीन C एंड वेक्टर D इज 90 डिग्री. सो दिस इज ऑल फ्रॉम द फर्स्ट क्लास यूनिट टेस्ट. जो आपका यूनिट टेस्ट हुआ है उससे जो भी रिलेटेड था हमने इस वीडियो में डिस्कस किया. फॉर एनी क्वायरीज और फॉर एनी डाउट्स यू कैन डिस्कस, ठीक है. हाँ, 3 मार्क्स के क्वेश्चन हमने जरूर स्किप किए थोड़े से. 3 मार्क्स के क्वेश्चन हमने डेरिवेशन कम्प्लीट नहीं की, बिकॉज डेरिवेशन आर लेंथी वन. उसके बिना द फर्स्ट द 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और फिलिंग द ब्लैंक्स वी हैव डिस्कस्ड हेयर. देन वी हैव डिस्कस्ड द 2 मार्क्स क्वेश्चन. तो 2 मार्क्स के क्वेश्चन है वो भी हमने अच्छे से डिस्कस किए हैं. एंड सम क्वेश्चन, सम हिंट्स अबाउट द 3 मार्क्स क्वेश्चन वी हैव ऑल्सो discussed. So if you feel that this video is useful, then you can like, share and subscribe the channel. Thank you for upcoming lectures. Wait and like and share this channel with your friends. Thank you so much. Have a nice day ahead. Take care. Bye bye. Stay home. Stay happy.